हे गाइस, वेलकम टू यूनिकर्स। सो गाइस, आज की वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लेके आया हूँ पोर्टोनिक्स की तरफ से आने वाली इनकी एक नई साउंड बार जो कि है प्योर साउंड 103। तो आज की वीडियो के अंदर हम इसी की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और देखते हैं क्या है इसके फीचर्स और क्या क्या हमें बॉक्स में देखने को मिल जाता है। और फर्स्ट ऑफ ऑल, ये 100 वॉट्स की साउंड बार है। प्राइस और वर्डिक्ट मैं आपको लास्ट में बताऊंगा वीडियो के, सो वीडियो को शुरू से एंड तक देखना मत भूलना। और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को भी लाइक करो। सो जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग के अंदर आगे बढ़ते हैं। सो ये है पोर्टोनिक्स की साउंड बार का बॉक्स और सामने की तरफ इधर आपको पोर्टोनिक्स की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और नीचे ब्रिंग होम द पावर ऑफ साउंड। और राइट साइड में हमें एक्चुअल इमेज साउंड बार और सब वूफर की देखने को मिल जाती है। और नीचे की तरफ इधर लिखा हुआ है प्योर साउंड 103 100 वॉट साउंड बार विद वायर्ड सब वूफर। और बॉक्स के साइड में इधर आपको पोर्टोनिक्स की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। नीचे 100 वॉट्स लिखा हुआ है और राइट साइड में एक्स्ट्रा लाउड एंड क्लियर। और वो हम आगे देखेंगे कि इसकी जो साउंड है वो एक्स्ट्रा लाउड और क्लियर है कि नहीं। और नीचे की तरफ इधर हमें ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है और कुछ ऐसे स्पेसिफिकेशंस लिखे हुए हैं, आप इसको पॉज करके पढ़ सकते हो। और ये है बॉक्स की दूसरी साइड और इधर हमें कुछ और स्पेक्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे वायरलेस एक्सपीरियंस विद ब्लूटूथ 5.0 और साथ में ये एक डिटैचेबल साउंड बार है। दैट इज वाई इसका जो बॉक्स है इतना ज्यादा छोटा है। और 100 वॉट पावरफुल HD साउंड और उसके राइट साइड में USB ऑप्टिकल ऑक्स TF कार्ड स्लॉट। नीचे की तरफ वायर्ड सबवूफर कनेक्शन, रिमोट कंट्रोल एक्सेस, 2.1 चैनल सिस्टम और राइट साइड पे ब्रिंग होम सिनेमा लाइक साउंड। सो अभी जल्दी से हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। अभी जल्दी से मैं इसको अनबॉक्स करता हूँ और बॉक्स के पीछे की तरफ इधर आपको फिर से साउंड बार की एक्चुअल इमेज देखने को मिल जाती है। सबसे पहले अभी मैं इसकी सील को ब्रेक करता हूँ इधर। बॉक्स में सबसे पहले हमें इधर दो साउंड बार्स देखने को मिल जाती हैं जो कि डिटैचेबल है। सबसे पहले इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। और नीचे इधर हमें देखने को मिलता है इसकी कुछ एक्सेसरीज, रिमोट और कुछ स्क्रूज वगैरह, तो इसको थोड़ी देर में देखते हैं। और उसके बाद इधर हमें एक अडेप्टर दिया गया है जिससे हम अपनी साउंड बार को पावर देंगे। उसके बाद लास्ट में इधर हमें देखने को मिल जाता है इसका सब वूफर। सो इसको भी निकाल लेते हैं हम बाहर। सो कुछ ऐसा सा इसका सब वूफर है। डिटेल में हम थोड़ी देर में इसके बारे में बात करते हैं। सो इसको भी मैं साइड में रखता हूँ और देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या है। सो बॉक्स के अंदर एक हमें ऑप्टिकल केबल देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी बात है। और क्योंकि कोई भी ऐसे साउंड बार ब्रांड हमें ऑप्टिकल केबल प्रोवाइड नहीं करता, सो ये पोर्टोनिक्स के तरफ से काफ़ी अच्छा एक स्टेप है। सो अभी इसको भी मैं साइड पे रख देता हूँ। सो ये सभी एक्सेसरीज जो है हमें बॉक्स के अंदर देखने को मिल जाती हैं। सो सबसे पहले इधर है एक अडेप्टर जो कि है 18 वॉट और 2.3 एम्पियर का अडेप्टर है। सो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल अडेप्टर है। साउंड बार और सब वूफर को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से पावर कर पाएगा। सो इसको साइड में रख देता हूँ अभी मैं। उसके बाद इधर हमें एक AV2 ऑक्स केबल देखने को मिल जाती है। अगर आपको कोई ओल्ड टीवी के साथ इसको पेयर करना है तो आप उसको भी इसके साथ कर सकते हो। सो अभी मैं इसको साइड में रख देता हूँ और रिमोट को मैं लास्ट के लिए छोड़ता हूँ। और उसके बाद इधर हमें देखने को मिल जाता है कुछ पेपर वर्क, जैसे आप देख सकते हो। तो इसकी आपको ज़रूरत है नहीं क्योंकि आप मेरी वीडियो देख रहे हो। अभी इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ। और उसके बाद इधर हमें एक केबल दी गई है जिससे हम अपनी साउंड बार को दूसरी साउंड बार से कनेक्ट करेंगे। वो मैं आगे चल के बताऊंगा कि हम इसको कनेक्ट कैसे करेंगे। सो अभी इसको साइड में रख देता हूँ। और उसके बाद इधर हमें देखने को मिल जाते हैं कुछ वॉल माउंटिंग स्क्रूज। सो इसको भी मैं साइड में रखता हूँ। और उसके बाद इधर हमें 2 AAA सेल्स देखने को मिल जाते हैं जो कि ऐसे से ही लग रहे हैं मेरे को, बाकी देखेंगे कैसे से हैं। सो इसको साइड में रख देता हूँ। सो और उसके बाद लास्ट में इधर हमें एक ऑप्टिकल केबल देखने को मिल जाती है। और लास्ट में इधर हमें अब हमारा रिमोट देखने को मिल जाता है। सबसे पहले मैं इसके
इसकी पैकिंग से बाहर निकालता हूँ। और फ्रंट पे इधर आपको देखने को मिल जाता है पावर बटन, और उसके नीचे मोड, म्यूट, प्लस माइनस, फॉरवर्ड, बैकवर्ड्स, पॉज स्विच देखने को मिल जाता है, पॉज बटन देखने को मिल जाता है। और नीचे कुछ आपको मोड्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे म्यूजिक, मूवी, बेस, न्यूज़, गेम, LED ऑफ। और इसके बारे में, इन सभी मोड्स के बारे में आपको डिटेल के अंदर थोड़ी ही देर में बताऊंगा। सो इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ। सो ये है पोर्टोनिक्स की साउंड बार का सब वूफर। सो अभी मैं इसको रैपर से बाहर निकालता हूँ। सो ये है सब वूफर पोर्ट्रॉनिक्स का, और ये काफ़ी ज़्यादा छोटा है और काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश भी लगता है, जैसे आप देख सकते हो। और आप कैमरा पे देख सकते हो कि इसका जो सब वूफर है वो इस जगह पे है, और ये थोड़ा छोटा है, पर मेरे को एग्जैक्टली इसकी जो वॉटेज है वो नहीं पता। और लकड़ी का बना हुआ है एज यू कैन सी। और ऊपर इधर हमें बेस जहाँ से हवा निकलती है, तो इधर साइड में इधर हमें केबल देखने को मिल जाती है। केबल भी अच्छी खासी लंबी है, 1 से 2 मीटर की केबल है। और नीचे इधर हमें पैड्स देखने को मिल जाते हैं, जिससे एक जगह पे ये स्टिक रहे। सो ये जो सब वूफर है आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाता है। सो अभी साउंड बार के बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले मैं इसके रैपर से इसको बाहर निकालता हूँ। सो एक जो सब वूफर है ये कुछ ऐसा सा है, जैसे आप देख सकते हो। और ऊपर की साइड इधर आपको ग्लॉसी फिनिश देखने को मिल जाती है हर जगह। इसके बारे में अब आगे चल के आपको सभी चीज़ें डिटेल से बता दूंगा। सो इसको साइड में रखता हूँ मैं। और ये भी सेम ही है, जैसे आप देख सकते हो। इधर आपको पोर्टोनिक्स की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। सो अभी मैं आपको इन दोनों को कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। सो इधर आपको लॉक सिस्टम देखने को मिलेगा, जिससे आप इन दोनों को कनेक्ट कर सकते हो। तो सिंपली आपको इसको अलाइन करना है कुछ इस तरीके से, और आपको कुछ ऐसे करके इसको रोटेट कर देना है, और ये कुछ ऐसे करके आपकी साउंड बार रेडी हो जाएगी। तो ये है साउंड बार की बैक साइड। और इधर हमें कुछ कनेक्टिविटी पोर्ट्स देखने को मिल जाती हैं। सबसे पहले इधर हमें ऑक्स देखने को मिल जाती है, फिर ऑप्टिकल देखने को मिल जाती है, और उसके बाद हमें पावर पोर्ट देखने को मिल जाती है, और सबसे लास्ट में इधर हमें सब वूफर कनेक्ट करने के लिए पोर्ट देखने को मिल जाती है। और उसके थोड़ी साइड में इधर हमें वॉल माउंटिंग क्लिप्स देखने को मिलते हैं। थोड़ा सा और अगर हम साइड में जाते हैं, सो इधर हमें दोनों साउंड बार को कनेक्ट करने के लिए पोर्ट्स दिए गए हैं, जो आपको आगे चल के मैं वीडियो में बताऊंगा। थोड़ा सा और आगे चलते हैं, सो इधर हमें वॉल माउंटिंग क्लिप्स देखने को मिल जाते हैं। सो ओवरऑल जो साउंड बार है वो पीछे से कुछ ऐसी सी है। सो ये है साउंड बार की साइड। और इधर हमें पावर ऑन एंड ऑफ बटन देखने को मिलता है, प्ले पॉज बटन देखने को मिलता है, और साथ में वॉल्यूम अप एंड डाउन बटन्स देखने को मिल जाते हैं। और राइट साइड पे इधर हमें USB पोर्ट और TF कार्ड इंसर्ट करने के लिए पोर्ट्स दिए गए हैं। सो अभी मैं आपको इन दोनों साउंड बार्स को कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। सो इधर आपको एक छोटी सी कुछ ऐसी सी केबल देखने को मिल जाती है। सो इसको आपको इन दोनों के अंदर लगाना है कुछ इस तरीके से। कुछ इस तरीके से आपको इस साउंड बार के अंदर लगाना है, और ये जो दोनों साउंड बार हैं ये इकट्ठे कनेक्ट हो जाएंगी। सो अभी मैं आपको इस साउंड बार का एक डेमो भी दे देता हूँ। बात आ चुकी है मेरे बजट के ऊपर कि आपको ये जो साउंड बार है आपको परचेज करनी चाहिए कि नहीं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका प्राइस, सो आपको ये ऑनलाइन एंड ऑफलाइन अंडर 5000 देखने को मिल जाएगी। सो अभी जो ऑनलाइन Amazon के ऊपर इसका जो रेट चल रहा है वो है 4500 रुपीज। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, आप उससे जाके इसको परचेज कर सकते हो। और साथ ही साथ ये जो साउंड बार है काफी ज्यादा अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आती है,
काफी ज्यादा अच्छी साउंड क्वालिटी के साथ आती है। इसके जो वोकल्स है वो काफी ज्यादा क्लियर है, बट ये एक चीज के ऊपर लैग करती है जो कि है बेस। और इसकी जो बेस है वो मेरे को थोड़ी सी कम लगी, और बट ओवरऑल ये जो साउंड बार है अच्छी है, आप इसको परचेज कर सकते हो। और यही मेरा वर्डिक्ट था। सो यही थी आज की वीडियो। सो अगर आपको वीडियो पसंद आई सो प्लीज इस वीडियो को लाइक करो, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज इस चैनल सब्सक्राइब भी करो। सो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। सो तब तक के लिए गुड बाय एंड एज ऑलवेज गेम ऑन।